हेलो मिस्टर अविनाश सर, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मिस्टर अविनाश, योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है मिस्टर अविनाश। क्या पता किसी को अर्जेंट बात करनी होगी आपसे। अविनाश सर, अगर आपके पास 2-4-5 मिनट का समय हो तो प्लीज फोन रिसीव कर लीजिए ना। हेलो मिस्टर अविनाश, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? प्लीज फोन उठा लीजिए।